यदि आपको नाक बह रही है, बलगम आ रहा है और आपको खांसी हो रही है, उसके साथ ऐसा अगर हो रहा है तो ये फ्लू या स्वाइन फ्लू कुछ भी हो सकता है, या नॉर्मल वायरल, जिसे कहते हैं वायरल हो गया आपको, ये वो भी हो सकता है, ये कोरोना नहीं हो सकता। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं और अब तक 157 देश इसकी चपेट में आ चुके हैं। ऐसे में इस वायरस को लेकर लोगों में खौफ फैला हुआ है। सोशल मीडिया पर कोरोना वायरस को समझने, बचने और इसको लेकर तरह तरह की अफवाहें फैल रही हैं। ऐसे में एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक डॉक्टर अपने मरीजों को साधारण खांसी, बुखार और जुकाम और कोरोना वायरस में फर्क बता रहे हैं। बताया जा रहा है कि ये वीडियो गाजियाबाद के डॉक्टर अंशुल वार्ष्णेय का है। अंशुल अपने पेशेंट को आसान तरीके से कोरोना वायरस के लक्षण और बचने के तरीके बता रहे हैं। मैं कोरोना के बारे में आपको कुछ भी वो सब नहीं बताऊंगा जो आप सब जानते हैं व्हाट्सएप पे, इंटरनेट पे पढ़ के, बिल्कुल नहीं बताऊंगा। मैं वो बता रहा हूँ आप कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे आपको कोरोना है या नहीं है। उसके बाद आप में से कोई अगर वो सिम्टम नहीं है और उसको लगता है मुझे कोरोना नहीं है, वो फीस वापस से घर जाए, कुछ ठीक। वीडियो में डॉक्टर अंशुल ने बताया कि लोग साधारण खांसी, जुकाम और बुखार को कोरोना वायरस के लक्षण समझकर डर रहे हैं, जबकि अगर आपको सूखी खांसी होती है तो इसका कारण प्रदूषण भी हो सकता है। डॉक्टर अंशुल के अनुसार खांसी के साथ बलगम आती है तो ये एलर्जिक कफ हो सकता है। अगर नाक बहती है, बलगम आता है और खांसी हो रही है तो फ्लू या स्वाइन फ्लू या साधारण वायरल हो सकता है। खांसी, जुकाम, बलगम, बुखार, ये झगड़े सबके, ठीक है। अगर आपको सूखी खांसी हो रही है, ड्राई कफ खांस रहे हो, ये केवल पॉल्यूशन कफ है, केवल प्रदूषण से हो रहा है। अगर आपको खांसी के साथ बलगम आ रहा है, नाक बह रही है, ये आपको एलर्जिक कफ है, ठीक। यदि आपको नाक बह रही है, बलगम आ रहा है और आपको खांसी हो रही है, उसके साथ ऐसा अगर हो रहा है तो ये फ्लू या स्वाइन फ्लू कुछ भी हो सकता है, या नॉर्मल वायरल, जिसे कहते हैं वायरल हो गया आपको, ये वो भी हो सकता है, ये कोरोना नहीं हो सकता। इसके बाद डॉक्टर अंशुल ने कोरोना वायरस के लक्षण के बारे में बताया। अगर आपको बुखार, सूखी खांसी, तेज बुखार, सूखी खांसी और सांस फूलना, जोड़ों में दर्द, चलो जोड़ों में दर्द सब चीजों में हो सकता है। मेन डिफरेंशिएटिंग फीचर है कि अगर आपको खांसी के साथ बुखार है और खांसी सूखी और तेज बुखार है तो ही ये कोरोना हो सकता है, जरूरी नहीं है कि वो भी हो। तो उसे पैनिक करना बंद करिए। मोस्ट ऑफ द लोगों को उससे डर लगता है। अब आप मुझे बताओ, इतने लोग बैठे हो, आप में से कितने लोगों को तेज बुखार और सूखी खांसी है? बताइए कितना को। बलगम वाली खांसी, जुकाम बहुत लोगों को होगा, आप में से किसी को कोरोना नहीं है, फीस ले लो चले जाओ। मैं बता रहा हूँ, बिना मत देखो, डरो नहीं कोरोना से। इसके साथ ही डॉक्टर ने कहा कि सैनिटाइजर को लेकर हवा बना हुआ है। डॉक्टर अंशुल के अनुसार अगर सैनिटाइजर नहीं मिल रहे तो साधारण साबुन से हाथ धोकर इन्फेक्शन से बचाव हो सकता है। कोरोना ऐसे नॉर्मल वायरल है, इससे कुछ नहीं बिगाड़ता। तो आपके और हमारी तरह नॉर्मल वायरल की तरह आता है, चला जाता है। बिगड़ता किसका है? जिसकी ओल्ड एज है, उसकी इम्यूनिटी पावर कम है, उसको डायबिटीज है, उसको शुगर है, वो कैंसर पेशेंट है, उसकी इम्यूनिटी कम है, छोटा सा वायरल उसके ऊपर हमला कर देता है। और दूसरा, इस सैनिटाइजर का झगड़ा बंद करिए, ठीक। कोई जरूरत नहीं सैनिटाइजर की, साबुन है, हाथ धो लीजिए अच्छे से। पहले के जमाने में तो राख से हाथ धोते थे, चलिए राख से मत धोइए, आप नॉर्मल साबुन पानी से हाथ धोइए, कुछ नहीं फैलेगा कोरोना। दूसरी बात, एक बात और सीख के जाइए, जो लास्ट बात के फिर वापस आप लोगों को टाइम वेस्ट करके शुरू करता हूँ। छींकना और खांसना कैसे, ये आज नहीं आगे तक के लिए। हम कैसे छींकते हैं? चलो हो गया, ठीक है। इनके ऊपर भी गिरा दी, इनके ऊपर भी गिरा दी। आज के बाद आप सब खांसेंगे या छींकेंगे तो ऐसे अपनी बाजू, क्योंकि इधर आप टच नहीं करते हैं बार बार, ठीक है। और शर्ट को आप हटा के चेंज करते रहिए, ठीक है। करके दिखाइए सब कैसे खांसेंगे, छींकेंगे। तो कोरोना से मत डरिए, उस समय में सब शांत हो जाएगा। रिलैक्स रहिए, अवेयर रहिए, कंफ्यूजन आइए, घबराइए मत, ठीक है। थैंक यू सो मच। गाजियाबाद के इस डॉक्टर ने लोगों को परेशान न होने की बात कही और अपना ख्याल रखने के लिए भी कहा। डॉक्टर अंशुल ने अपने तरीके से सब मरीजों को मामूली खांसी, जुकाम, बुखार और कोरोना वायरस के फर्क के बारे में बताया। डॉक्टर साहब का ये अंदाज लोगों को इतना पसंद आया कि लोग तालियां बजाने से खुद को नहीं रोक पाए।
आपको बता दें कि कोरोना वायरस से अब तक पूरी दुनिया में 1,69,000 से ज्यादा लोग संक्रमित हैं और भारत में अब तक 117 मामले आए हैं और 2 मौत भी हो चुकी है। न्यूज डेस्क।